क्या आप भी खांसी और जुकाम से परेशान हैं या सुबह सुबह छींकने की प्रॉब्लम फेस कर रहे हैं? ये डेली पॉल्यूशन में सांस लेने से और मिलावटी खान पान से डर्ट हमारे रेस्पिरेटरी सिस्टम को ब्लॉक कर रही है। इसके लिए कपाल रंध्र धौती क्रिया, इट हेल्प्स इन ड्रेनिंग ऑल द कैविटीज ऑफ द स्कल। यह एक योगिक प्रैक्टिस है जो आपके सर, गले और रेस्पिरेटरी सिस्टम को पूरी तरह से साफ करता है और एक्सेस म्यूकस को भी क्लियर करता है। इससे बॉडी में से सभी अनवांटेड चीज़ों को बाहर निकलने में हेल्प होती है, जिससे हमारे नॉस्ट्रिल, थ्रोट और लंग्स पूरी तरह से हेल्दी रहते हैं। ईजेस साइनस प्रेशर एंड पेन and enhances airflow and makes it easier to breathe through the nose. It is also a natural way to get a healthy and glowing skin and helps in releasing stress and improves the blood and oxygen circulation in our body.